अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام معزز مہمان گرامی کو میں پاپولر پائپ گروپ آف کمپنیز کے دوست پروگرام کی جانب سے خوش آمدید کرتا ہوں. آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت ادارے کے لیے نکالا اور یہاں آ کے ہمارے ساتھ اس محفل میں شریک ہوئے. پاپولر پائپ گروپ آف کمپنیز اس کی بنیاد آج سے تقریباً 50 سال پہلے حاجی شیخ محمد رفیق صاحب نے یو پی وی سی کی کوالٹی اور اسٹینڈرڈائز پروڈکٹ کی فراہمی کے لیے رکھی تھی. آج الحمدللہ ادارے کی انتھک محنت اور آپ جیسے ہنرمند بھائیوں کی پارکی نظر کی وجہ سے مصف اول کا ادارہ بن چکا ہے. افق کی اس بلندی تک پہنچنے کے لیے جہاں ادارے نے کوالٹی اور معیاری پروڈکٹس کا انتظام کیا وہیں ہمیں آپ جیسے معتبر حضرات کی معاونت بھی رہی, اس کے لیے ادارہ آپ تمام لوگوں کا تہ دل سے مشکور ہے. میں ادارے کی جانب سے آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ لوگوں کی محبت اور ادارے کے معیار کے اوپر اعتماد نے ہمیں دوست پروگرام کی راہ دکھلائی. آپ لوگوں کے اعزاز میں اس پروگرام کا اہتمام کیا گیا. دوست پروگرام کا مقصد آپ جیسے محنتی ہنر مند افراد کی حوصلہ افزائی کرنا ہے. بالخصوص آج کا یہ پروگرام آپ لوگوں کی گزشتہ سال کی کارکردگی کو مد نظر رکھتے ہوئے ترتیب دیا گیا ہے. الحمدللہ پاپولر پائپ گروپ آف کمپنیز کا ایک خاصہ یہ رہا ہے کہ ہماری ہر محفل جو ہے اس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر سے کیا جاتا ہے. آج اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ شرف بخشا. آج مولانا صاحب اتفاق سے لیٹ ہو گئی اور ہمارے پاس وقت کی کمی ہے, تو آپ بھائیوں کی اجازت سے ایک مختصر سا بیان میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ بھی اپنے دل میں کلمہ طیبہ کا فکر کریں گے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ تعالیٰ کے جہاں ہم انسانوں کے اوپر بے پناہ انعام و اکرام ہیں, وہاں سب سے بڑی اللہ تعالیٰ نے ہم پہ جو مہربانی کی کہ ہمیں اشرف انسانیت بخشا, ہمیں اشرف المخلوقات بنایا, اور اشرف المخلوقات کے بعد جو ہم پہ سب سے بڑا احسان کیا ہمیں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے کیا. آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ جیسے جنت کی کنجی نماز ہے, اسی طرح دین کی کنجی اللہ تعالیٰ نے کلمہ طیبہ کو قرار دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو سمجھنے والوں کے لیے بہت آسان کر دیا. آج کا میرا جو مختصر سا بیان ہوگا وہ کلمہ طیبہ کے بارے میں ہوگا. کلمہ طیبہ نہ صرف دین کا خلاصہ ہے, نہ صرف دین کا مجموعہ ہے, بلکہ دنیا اور آخرت دونوں میں ہماری کامیابی کی کنجی ہے. اس کلمے کے اوپر اگر آپ غور کریں تو اس کے دو حصے ہیں. پہلا حصہ لا الہ الا اللہ, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت, اللہ تعالیٰ کی بادشاہت اور اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کو بیان کر رہا ہے, اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اس چیز کا بھی اشارہ دے رہا ہے کہ جب اس دنیا سے آپ نے کوچ کر جانا ہے تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس کے ساتھ آپ کا سامنا ہوگا. وہ مالک و بادشاہ ہوگا یوم حشر کا, یوم قیامت کا, اور اس دن حساب کتاب جب ہوگا وہی فیصلہ کرنے والا ہے کہ کس شخص نے جنت میں جانا ہے اور کس شخص نے جہنم میں جانا ہے. اب اس سارے معاملات کو ہم نے کس طریقے سے کامیابی حاصل کرنی ہے وہ کلمے کا دوسرا حصہ ہے محمد رسول اللہ. کہ
कि अगर आप लोगों ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पे अपनी ज़िंदगी को गुजारा तो इंशाअल्लाह ताला योम हशर पे जो हमारा इलाह है, हमारा बादशाह है, वो हमारा नामा अमाल हमारे सीधे हाथ में ज़रूर पकड़ाएगा। और जैसा कि कुरान का फैसला है कि लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, हर शख्स के लिए वो है जिसके लिए वो कोशिश करता है। एक तरफ अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैंने दीन को आपके लिए आसान कर दिया, हर उस शख्स के लिए आसान कर दिया कि जो इसको सीखना चाहे, जो इसको समझना चाहे। और एक तरफ अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि आपके लिए वो सब कुछ है जिसकी आप कोशिश करें। तो हमारे लिए अल्लाह ताला ने एक बिल्कुल सिंपल सा, बुनियादी सा और आसान सा दीन रखा कि जिसको आप, जिस पर अमल करके मुख्तसर सी ज़िंदगी के अंदर आप इंशाअल्लाह ताला जो आखरत हमारी है उसके अंदर कामयाबी हासिल कर सकते हैं। पूरे दीन की एहसास को अल्लाह ताला ने कलमा तैयबा के अंदर जो है वो महफूज किया हुआ है। अब ज़रूरत इस अमर की है कि ना सिर्फ हमने इबादात का मामला देखना है बल्कि मामलात का मामला भी ज़रूर देखना है। दीन के ऊपर अगर गौर किया जाए तो आप सब लोग जानते हैं, जैसा कि हज़रत अल्लामा इकबाल का बड़ा खूबसूरत शेर है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना इबादत के लिए कुछ कम ना थे करोगे। जो फरिश्ते हैं इंसानी तादाद के मुकाबले में उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, इंसानों की तादाद फरिश्तों के मुकाबले में बहुत कम है। फरिश्ते हर गुनाह से पाक हैं और उनकी जो इबादत में इखलास है वो इंसानों से बहुत बढ़कर है। उसके बावजूद अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा किया, उनको इबादत दी और उनको मौका दिया कि यहाँ वो ना सिर्फ इबादत के जरिए बल्कि मामलात के जरिए कामयाबी हासिल करें। अब ये हम लोगों पे डिपेंड करता है, हम लोगों के ऊपर मुनहसर है कि किस कदर अच्छे तरीके से हम अपने मामलात तय करते हैं, किस कदर अच्छे तरीके से हम इबादत करते हैं और फिर कामयाबी हमें ना सिर्फ दुनिया में मिलेगी बल्कि आखिरत में मिलेगी, ये अल्लाह ताला का वादा है। अक्सर मकामात पर आपने ये बात सुना होगा कि दुनिया और आखिरत की कामयाबी अल्लाह ताला ने अपने दीन में रखी हुई है, दीन के ऊपर अमल करने में रखी हुई है। हम लोग कई दफ़ा दिन में कई मरतबा ज़िंदगी में लाखों मरतबा कलमा तैयबा पढ़ते ज़रूर हैं लेकिन इसके ऊपर कभी गौर नहीं करते, सिर्फ एक दफ़ा इसके ऊपर गौर करने की ज़रूरत है। क्योंकि ये हमारे प्यारे नबी का भी इरशाद है कि जिसने एक दफ़ा दिल से कलमा पढ़ लिया उसके ऊपर जन्म हराम कर दिया। हमने आज की इस महफिल में, एक मुख्तसर सी महफिल है, इसके अंदर आज सिर्फ एक बात जरूर सीखनी है कि कलमा तैयबा जो है ये हमारे जन्नत की, हमारे दीन की कुंजी है और इसका बहुत ही आसान पहल अल्लाह ताला ने इसको बनाया। इसके पहले हिस्से में अल्लाह ताला ने अपनी हाकमियत का आपको बता दिया, ऐलान कर दिया और दूसरे हिस्से में अपनी हाकमियत से जो इनाम मिलने वाले का तरीका है वो आपको तरीका बता दिया। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे तो अल्लाह जल्द शान है, वो जल्द जलाल है, वो आपका जो इलाह है, आपका परवरदिगार है, वो इंशाअल्लाह ताला आपको आखिरत में जन्नत में नवा देगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मामलात को बेहतर करे और हमें दीन को समझने की तौफीक दे। इस तरह की जो महफिलें होती हैं यकीन कीजिए इनमें गुजारा हुआ वक्त, कहा जाता है कि जब अल्लाह वालों की महफिल हो रही होती है जहाँ पर अल्लाह का जिक्र वहाँ फरिश्ते भी आके बैठ जाते हैं और हम इस बात से बिल्कुल गाफिल हैं, हमें पता नहीं है कि अल्लाह ताला ने हमारी बख्शिश किस मकाम पे, किस महफिल में, किस जगह पे रख दी है। अगर आज की महफिल में चंद लफ्ज, चंद जुमले या एक जुमला भी हमारी ज़िंदगी पर असर कर गया तो ऐन मुमकिन है कि वो बात हमारे लिए आखिरत में जो है वो बाइस निजात बन गई। मैं अल्लाह ताला से दुआ करूँगा कि आज की खुशी को हमारे लिए बाइस मकसद और बाइस निजात बनाए। हम अपनी जो प्रोग्राम है इसका सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अदारा हुनरमंद और मेहनती अफराद की फलाह बहबूद के लिए ना सिर्फ आप लोगों की जो फनी एतबार से ज़रूरियात है उसको समझता है बल्कि आप लोगों के साथ जो इदारे की कामयाबी है और आपकी कामयाबी है उनको भी बांटने का ख्वाहां है। ये जो प्रोग्राम है इसका जो पैटर्न है आज का ख़ास तौर पे, ये आप लोगों ही के मशवरे से हमने तय किया। पिछले दो साल में जब ये प्रोग्राम होता था तो उसमें कुछ भाइयों की शिकायत थी कि जो आप कुरानदाजी के जरिए करते हैं इनाम का ऐलान, इससे थोड़ी सी कुछ लोगों की हक तलफी हो जाती है।
जिस शख्स ने जितना काम किया आप उसकी कारकर्दगी के मुताबिक उसका इनाम दिया। इदारे ने आपकी बात को मोतबर जाना और अपना जो तरीकाकार है उसको अल्हम्दुलिल्लाह हमने तब्दील करके आपकी ख्वाहिश के मुताबिक इस साल जो हमने आप लोगों के लिए इनामात का सिलसिला रखा है वो कूपन की सूरत में रखा है। और ये कूपन कौन से कूपन है कि जो पिछले साल आप लोगों ने तमाम साल काम किए उनके आपने जो भी कूपन वगैरह आपने एंटर किए थे उस लिहाज से आप लोगों की कैटेगरी बना दी है। जिस शख्स की जैसी कारकर्दगी उसको वैसे कूपन इंशाल्लाह ताला मिल जाएंगे। आज जो आपको कूपन दिए जाएंगे उसके ऊपर हमारा टेलीफोन नंबर भी दर्ज है। आप लोगों ने 10 तारीख के बाद 10 मार्च के बाद उस नंबर के ऊपर रब्ता करके अपने इनामात देने की तारीख जो है उससे सिर्फ फैसल साहब से वहाँ पे फोन पे होंगे मुझे सिर्फ वो तारीख का पूछने में कंफर्मेशन ले लेनी है कि किस दिन हम आए उस दिन आपको इंशाल्लाह ताला आपकी इनामी रकम वहाँ पे सपोर्ट कर दी जाएगी। और यकीन जानिए इसमें भी अल्लाह ताला जुलाए खैर में हमारे जो मालिकान हैं उनका एक सिर्फ ये था कि ये टाइम जो है कुछ जो मुनासिब नहीं होता रात का टाइम कैश कैरिंग के लिए तो आप दिन के टाइम आए वहाँ पे हम आपको इंशाल्लाह ताला आपके इनाम बेहतर की आपको वहाँ पे दे देंगे। तो 10 तारीख के बाद आपके कूपन के ऊपर नंबर है आपने वो नंबर के जरिए अपनी कंफर्मेशन करनी है डेट की और आके उस तारीख को अपना इनाम ले लेना। 10 तारीख बस आए करिए हमारी ये ख्वाहिश होगी कि जिस तरह आपने इस साल माशाल्लाह पहले से बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया आइंदा आने वाले सालों में आप अपनी कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाएं आपके इनाम मजीद बेहतर हो ठीक है। और इसके लिए ज़रूरी है कि जो एतमाद का इजहार आपने इदारे की UPVC और PPRC प्रोडक्ट के ऊपर किया है अल्हम्दुलिल्लाह देखें हम तो किसी प्रोजेक्ट पे नहीं जाते मैं नहीं जाता मालकान नहीं जाते हमारे हिस्से की जो नुमाइंदगी है वो आप लोग करते हमें आप लोगों से मोहब्बत भी इसी वजह से है कि आप लोग हमारे नुमाइंदे हैं। जब बात मैार की आती है अच्छी क्वालिटी की आती है तो आप लोग जब सुबह होकर कहते हैं कि पॉपुलर लगा हमारे लिए यकीन करें बड़ी खुशी और बड़ा फख्र की बात होती है कि आप लोगों को हमारी जो बनाई हुई क्वालिटी है उसके ऊपर एतमाद है। हमारी ये ख्वाहिश होगी कि वही एतमाद का इजहार अब आप जो वाटर टैंक्स हैं उनके ऊपर भी करें। यकीन जानिए वाटर टैंक्स इसको इंडस्ट्रियल सतह पे तो अवार्ड वगैरह से नवाज दिया गया लेकिन अभी लोकल सतह पे इसका तारुफ ठीक तरीके से नहीं करवाया गया। ये 5G टेक्नोलॉजी से बना हुआ है फूड ग्रेड मटीरियल का ये वाटर टैंक है कि ना सिर्फ बाहर के जो मौसमी असरात हैं उससे भी पानी को हमें दूर रखते हैं बल्कि जो पानी के अंदर अंदरूनी कैफियात की वजह से जरासीम पैदा होते हैं ये उससे भी पानी को महफूज रखता है। मेरी आप लोगों से गुजारिश होगी कि वाटर टैंक को आपने इंशाल्लाह आपकी तरह तवज्जो देनी है ताकि हमारा ये वाला सेगमेंट भी जो है बाकी सेगमेंट की तरह जो है वो बूम करे और इसमें कामयाबी बेसिकली आप लोगों की भी कामयाबी है। जिस तरह इदारा इसकी प्रोडक्ट ग्रो करेंगे इंशाल्लाह ताला आपकी भी ग्रोथ होगी। पिछले साल हमने स्विचेस को मुतारिफ करवाया और इस साल जनवरी में अल्हम्दुलिल्लाह हमने केबल और वायर इंट्रोड्यूस करवा दिया। अल्लाह ताला की मेहरबानी है अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमने अपनी बाकी प्रोडक्ट्स की तरह केबल के अंदर भी ये कोशिश की कि जो केबल अब हम देने लगे हैं मार्केट में वो मार्केट में मौजूद जो ऑलरेडी केबल्स हैं उनसे हर लिहाज से बेहतर चाहे वो टेक्नोलॉजी हो चाहे वो मियार हो चाहे वो प्राइस हो या चाहे वो आपका बेनिफिट हो इन चारों पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए केबल लॉन्च की गई है। वक्त की कमी की वजह से केबल के ऊपर मुनीब गुफ्तगू तो इंशाल्लाह जब आप दफ्तर आएंगे थोड़ी देर वहां पे हम आपसे करेंगे 5-10 मिनट आपके वहां पे मैं लूंगा लेकिन यह है कि यहाँ पे सिर्फ आप लोगों से ये मैं गुजारिश करना चाहूंगा कि आप लोगों ने जिस एतमाद का इजहार हमारी बाकी प्रोडक्ट्स के ऊपर किया है अब ये केबल इंशाल्लाह लॉन्च हो गई है और रेजिडेंशियल सेगमेंट को भी फिलहाल हम कवर करते हुए 1 mm से लेके 10 mm तक 329, 729 इस तरह 744, 752 के जो साइजेज हैं और इसके अलावा जो 2 pair, 4 pair, 5 pair, 6 pair केबल है RG7 केबल है इसको हमने मुतारफ़ करवा दिया है। इसी तरह जो 16 mm केबल है 25 mm 4-4 है उसको भी मुतारफ़ करवा दिया गया ताकि 2 canal तक के आपके जो रेजिडेंशियल सेगमेंट है वो पूरा अच्छे तरीके से कवर हो जाए। आप लोगों से गुजारिश है केबल को आपने अपनी फुल सपोर्ट देनी है तो मैं अब गुजारिश करूंगा हमारे दोस्त प्रोग्राम के जो हेड हैं हसन शाहिद साहब से कि वो यहाँ पर आएँ और हम अपने जो इनामात का सिलसिला है उसे शुरू करें।
तमाम माशाल्लाह मेहमान ग्रामी बैठे हैं, वो 500 कूपन कैटेगरी के हैं जिसका कैश इनाम है 50,000 रुपये। आप सब लोगों को इदारे की तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। और मेरी ये जाती तौर पर ख्वाहिश होगी कि अगले साल आप इससे दुगना या 3 गुना जो है अपने इनाम को करें अपनी कारकर्दगी के जरिए और इदारे की जो मसनूआत है उनके ऊपर एतमाद के जरिए। मैं आज के पहले खुश नसीब भाई को यहाँ बुलाऊंगा, मोहम्मद खलील अल मुहाफिज सैनिटरी स्टोर से मोहम्मद खलील साहब जी। आप लोगों की तालियों में बहुत बहुत शुक्रिया। ऑफ कर।